एक ज़माना था जब दशमूल लोग ऐसे रखते थे जैसे घर में ये मिर्च मसाले रखे जाते हैं, पर अब वो ज़माने चले गए। अब पंसारी की दुकानों में भी दशमूल मिलना मुश्किल है। लेकिन आचार्य कहते हैं यदि किसी व्यक्ति को खांसी की समस्या है या फिर बार बार सांस फूलती है तो दशमूल का काढ़ा पिलाए। आप घर में लोगों को दशमूल दे दें। क्या कहते हैं आचार्य? दशमूल जलम युतम श्वास का सही कासु योजयेत। यदि आप दशमूल के जल को 200 ml पानी में 1 चम्मच दशमूल डालिए, इतना उबालिए कि आधा रह जाए। जब वो ठंडा हो जाए तब उसको छान लीजिए। और जो व्यक्ति इसको 2-3 बार दिन में पीता है उसे किसी भी तरह की खांसी हो, किसी भी तरह की लंग्स की डिसऑर्डर हो, जब चाहे सांस चलती हो, चलने में सांस फूलती हो या हिचकी आती हो, जरूर लाभ